अक्सर साहिर के ये चार मिसरे याद कर लेता हूँ कि वजह बेरंगी गुलजार कहूँ तो क्या हो, कौन है कितना गुनहगार कहूँ तो क्या हो, तुमने जो बात सरे बज़्म न सुनना चाही मैं वही बात सरेदार कहूँ तो क्या हो। और ये मिसरे मुझे उस वक्त भी याद आते हैं जब मैं अदब की महफिलों में मुल्क के मुमताज़ दानिश्वर हालात हाजरा का तजदिया करने वाली शख्सियत और बाई प्रोफेशन एक साइंसदान जनाब गौहर रजा को देखता हूँ। गौहर रजा साहब नज़्म के शायर हैं, इनकी नज़में सुनिए, यकीनन आपका जहन रोशन हो जाएगा और हर मिसरे पर आप ये कहेंगे कि यही हो रहा है, यही हम सोच रहे हैं, और जिन मसाइल का हल ये बताते हैं तो आप बयक ज़बान कहेंगे कि इस मसले को यूं ही हल होना चाहिए। मैं जनाब गौहर रजा साहब से, डॉक्टर गौहर रजा साहब से गुजारिश करता हूँ, ख़ास अंदाज में इस्तकबाल कीजिए। ये बड़े कीमती शायर हैं, मुशायरों में कम आते हैं लेकिन जब आते हैं तो अपनी छाप छोड़ कर जाते हैं। दोस्तों, मुझे और शायद आपको भी ज़माने से ये लग रहा था कि हम कुछ पाकिस्तान जैसे होते जा रहे हैं, और अगर पाकिस्तान को समझना है तो फैज़ साहब से बेहतर कौन। ये नज़्म फैज़ साहब के लिए खराज अकीदत भी और अपने मुल्क में जो कुछ हुआ उसके ऊपर इजहार ख्याल भी। उनकी एक बहुत खूबसूरत नज़्म है जिसकी शुरुआत की लाइनें हैं, जर्द पत्तों का बन जो मेरा देश है, दर्द की अंजुमन जो मेरा देश है, थोड़ा सा माइक इंतसाब है इस नज़्म का नाम। बस ठीक है, आप में से ज्यादातर ने सुनी हुई होगी। जर्द पत्तों का बन जो मेरा देश है, दर्द की अंजुमन जो मेरा देश है, जब पढ़े थे ये मिसरे तो क्यों था गुमा, जर्द पत्तों का बन फैज का देश है, दर्द की अंजुमन फैज का देश है, बस वही देश है जो कि तारीख है, बस उसी देश तक है खिजां की डगर, बस वही देश है जर्द पत्तों का बन, बस वही देश है दर्द की अंजुमन। मुझको क्यों था यकीन के मेरे देश में जर्द पत्तों के झड़ने का मौसम नहीं, मुझको क्यों था यकीन के मेरे देश में जर्द पत्तों के झड़ने का मौसम नहीं, मुझको क्यों था यकीन के मेरे देश तक पतझड़ों की कोई रह गुजर ही नहीं, इसके दामन पे जितने भी धब्बे लगे अगली बरसात आने पे धुल जाएंगे, इसके दामन पे जितने भी धब्बे लगे अगली बरसात आने पे धुल जाएंगे, अब जो आया है पतझड़ मेरे देश में धड़कने जिंदगी की है रुक सी गई, अब जो आया है पतझड़ मेरे देश में धड़कने जिंदगी की है रुक सी गई, खंजरों की जबां रक्स करने लगी फूल खिलने पे पाबंदियां लग गई, क्या कहना है क्या कहना, खंजरों की जबां रक्स करने लगी फूल खिलने पे पाबंदियां लग गई, कत्लगाहें सजाई गई जा बजा और इंसाफ सूली चढ़ाया गया। बहुत अच्छा है साहब, वाह वाह वाह। कत्लगाहें सजाई गई जा बजा और इंसाफ सूली चढ़ाया गया, खून की प्यास इतनी बढ़ी आखिरश जामोमीना लहू से छलकने लगे, नाम किसके करूं इन खिजाओं को मैं, किससे पूछूं बहारें कहां खो गईं, नाम किसके करूं इन खिजाओं को मैं, किससे पूछूं बहारें कहां खो गईं, किससे जाकर कहूं जर्द पत्तों का बन अब मेरा देश है, दर्द की अंजुमन अब मेरा देश है, किससे जाकर कहूं जर्द पत्तों का बन अब मेरा देश है, दर्द की अंजुमन अब मेरा देश है, जर्द पत्तों का बन दर्द की अंजुमन आने वाले सफीरों की किस्मत नहीं, क्या कहना, जर्द पत्तों का बन दर्द की अंजुमन आने वाले सफीरों की किस्मत नहीं, ये भी सच है कि उस फैज़ के देश में चांद कितना भी जुल्मत के घेरे में हो नूर उसका बिखरता है हर शब वहाँ, बाबा जोला सही फिर भी सच है यही
जिंदगी अब भी रक्सा है उस देश में, कत्लगाहें सजाई गई जा बजा, गाजियों की भी कोई कमी तो नहीं। और मेरे देश में, और मेरे देश में रात लंबी सही, चांद मध्यम सही, मुझको ये है यकी, खल्क उठेगी हाथों में परचम लिए, सुबह बाजे पहने हुए आएगी, रन पड़ेगा बहारों खिजाओं का जब। और मेरे देश में रात लंबी सही, चांद मध्यम सही, बेहद शुक्रिया। और मेरे देश में रात लंबी सही, चांद मध्यम सही, मुझको ये है यकीन, खल्क उठेगी हाथों में परचम लिए, सुबह पाजे पहने हुए आएगी, रन पड़ेगा बहारों खिजाओं का जब। रंग बिखरेंगे और रात ढल जाएगी, जर्द पत्तों का मन भी सिमट जाएगा, दर्द की अंजुमन भी सिमट जाएगी। क्या कहना है, वाह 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 वाह। एक और नज्म, आजकल हम सबसे कहा जा रहा है जरा संभल के बात कीजिए। हम सबको ये बताया जा रहा है कि ज़रा ज़बान को लगाम दे के रखें। ये नज़्म, आवाज़ उठाना लाजिम है। जब सब ये कहें खामोश रहो, जब सब ये कहें कुछ भी न कहो, जब सब ये कहें है वक्त बुरा, जब सब ये कहें ये वक्त नहीं बेकार की बातें करने का, जब सब ये कहें कलियों का चटकना क्या कम है, फूलों का महकना क्या कम है, शाखों का लचकना क्या कम है, बिंदिया का चमकना क्या कम है, जुल्फों का बिखरना क्या कम है, प्यालों का छलकना क्या कम है। जब इतना सब है कहने को, जब इतना सब है कहने को, जब इतना सब है लिखने को, क्या जिद है कि ऐसी बात करो जिस बात में खतरा जान का हो। क्या जिद है कि ऐसी बात करो जिस बात में खतरा जान का हो, जब सब ये कहें खामोश रहो, जब सब ये कहें कुछ भी न कहो, तब समझो पतझड़ रुत आई, तब समझो पतझड़ रुत आई, तब समझो मौसम दार का है, तब सहमी सहमी रूहों को ये बात बताना लाजिम है, आवाज उठाना लाजिम है, हर फर्ज चुकाना लाजिम। जब सब ये कहें खामोश रहो, जब सब ये कहें कुछ भी न कहो, तब समझो पतझड़ रुत आई, तब समझो मौसम दार का है, तब सहमी सहमी रूहों को ये बात बताना लाजिम है, आवाज़ उठाना लाजिम है, हर कर्ज चुकाना लाजिम है। जब सब ये कहें खामोश रहो, जब सब ये कहें कुछ भी न कहो, तब समझो कहना लाजिम है, मैं जिंदा हूँ, सच जिंदा है, अल्फाज अभी तक जिंदा हैं, अल्फाज अभी तक जिंदा। वाह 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 वाह। एक गज़ल जिसने मुझे परेशानी में डाल दिया था, मेरे दोस्तों को परेशानी में डाल दिया था, सुन लें। इरशाद। धर्म में लिपटी वतन परस्ती क्या क्या स्वांग रचाएगी, धर्म में लिपटी वतन परस्ती क्या क्या स्वांग रचाएगी, मसली कलियां झुलसा गुलशन जर्द खिजां दिखलाएगी, यूरोप जिस वहशत से अब भी सहमा सहमा रहता है, खतरा है वो वहशत मेरे मुल्क में आग लगाएगी, खतरा है वो वहशत मेरे मुल्क में आग लगाएगी, जर्मन गैस कदों से अब तक खून की बदबू आती है, अंधी वतन परस्ती हमको उस रास्ते ले जाएगी, अंधी वतन परस्ती हमको, जर्मन गैस कदों से अब तक खून की बदबू आती है, अंधी वतन परस्ती हमको उस रास्ते ले जाएगी, अंधे कुएं में झूठ की नाव तेज चली थी मान लिया। अंधे कुएं में झूठ की नाव तेज चली थी मान लिया, लेकिन बाहर रोशन दुनिया तुमसे सच बुलवाएगी, लेकिन बाहर रोशन दुनिया तुमसे सच बुलवाएगी, नफरत में जो पले बढ़े हैं, नफरत में जो खेले हैं, नफरत में जो पले बढ़े हैं, नफरत में जो खेले हैं, नफरत देखो आगे आगे उनसे क्या करवाएगी,
नफरत देखो आगे, ये मत खाओ वो मत पहनो, इश्क तो बिल्कुल करना मत। क्या कहना है, वाह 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 वाह। ये मत खाओ वो मत पहनो, इश्क तो बिल्कुल करना मत, देशद्रोह की छाप तुम्हारे ऊपर भी लग जाएगी, देशद्रोह की छाप तुम्हारे ऊपर भी लग जाएगी। फनकारों से पूछ रहे हो क्यों लौटाए हैं सम्मान, फनकारों से पूछ रहे हो क्यों लौटाए हैं सम्मान, पूछो कितने चुप बैठे हैं शर्म उन्हें कब आएगी, पूछो कितने चुप बैठे शर्म उन्हें कब आएगी, पूछो कितने चुप बैठे हैं शर्म उन्हें कब आएगी, ये मत भूलो अगली नस्लें रोशन शोला होती हैं। वाह, इससे पहले कन्हैया कुमार का नाम ले दिया था, बस गलती इतनी थी। ये मत भूलो अगली नस्लें रोशन शोला होती हैं, आग कुरेदोगे चिंगारी दामन तक तो आएगी। बहुत अच्छा है, वाह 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 वाह।